वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स। हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है जी। बेटा आप अपना तारफ़ करवा दें। मेरा नाम फिज़ा रफ़ीक और ये मेरा तीसरा टाइपिंग टेस्ट है। जी फिज़ा रफ़ीक बेटा, आपसे क्वेश्चन हमने पूछना है। आप मुझे ये बता दें कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में बनी हुई फ़ाइल को क्या कहा जाता है? डॉक्यूमेंट्स कहा जाता है। शाबाश, ठीक है जी। टाइप करना शुरू कर दें आप। फिफ्टी फोर ही है जी। यस जी, यस यस, शाबाश, वेरी गुड बेटा। आपकी जो है वो इस बैच में सबसे ज़्यादा स्कोर है अभी तक। तो आपको 25 में से 25 नंबर पूरे दिए जा रहे हैं। वेरी गुड, शाबाश बेटा, 50 से अबव होने की वजह से। ओके जी।